Hello everyone, welcome back to my channel Flying Mishra. My name is Priyanka Mishra and today I'll be sharing you a very good news. So let's just quickly start with it. So the good news is all about AirAsia Recruitment. Yes, AirAsia Recruitment. So let's quickly go to the video content and let's see what all good news do we have in this video. जैसे कि आप सबने नाम सुना रहेगा AirAsia, which is one of the best international airline जो इंडिया में भी ऑपरेट करती है, तो जिसमें कि एक नई रिक्रूटमेंट आई है. और बेस्ट बात ये है कि ग्रेजुएट होने के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा. इफ यू आर 12th पास यू कैन क्विकली गो एंड अप्लाई फॉर द जॉब. यू डोंट हैव टू वेट फॉर योर ग्रेजुएशन एनी. तो जैसा कि मैं देख रही हूँ जो जॉब प्रोफाइल है वो है एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड लोकेशन इज मुंबई. तो मुंबई वालों के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है क्योंकि लोकेशन मुंबई है तो मुंबई का आसानी से अप्लाई कर सकते हैं. कि सबसे पहले मैं यहाँ पे एक काम करूँगी, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी. इससे आपको जाके फाइंड आउट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. आप तुरंत लिंक पे जाके और अप्लाई कर सकते हैं. तो जैसे ही आप लिंक खोलोगे, लिंक पे ऑप्शन आएगा अप्लाई नाउ. उस पर आप जाओगे, अपना रिज्यूम डालोगे, अपना CV डालोगे. ध्यान इस बात का देना है कि जो आपका रिज्यूमे हो वो वेल अपडेटेड हो, वेल ऑर्गेनाइज्ड हो और फोटो जो है उसमें कंपलसरी हो. फोटो इज़ वेरी कंपलसरी. सो डोंट फॉरगेट टू पुट योर फोटो. तो अब देखते हैं काम क्या रहेगा एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन का. तो जैसे कि आप जब भी फ्लाइट के लिए जाते हो किसी भी एयरपोर्ट पे, तो वहाँ पे रिजर्वेशन काउंटर पे आपको स्टाफ दिखते हैं. वो स्टाफ आपको हेल्प करते हैं टिकट बुकिंग के लिए, टिकट रिजर्वेशन के लिए और लेटर आपको रैंप के लिए भी हेल्प करते हैं. तो जब भी आप एयरक्राफ्ट में इंटर करते हो उस वक्त आपका सिक्योरिटी चेक के लिए भी हेल्प करते हैं. तो ये सब सारे जो काम है ये इसके अंदर आते हैं एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन के अंदर. तो जैसा कि जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है. सबसे पहले आप उसको क्लिक करोगे तो उधर ऑप्शन आएगा अप्लाई नाउ. उसमें आप जाओगे, अपना CV डालोगे, अपना रिज्यूमे डालोगे. उसके बाद आप जब सबमिट करोगे तो जो नेक्स्ट पेज खुलेगा वो रहेगा आपका क्वालिफिकेशन का. सबसे पहले तो क्वालिफिकेशन मैंने आपको पहले ही बता दिया है, क्वालिफिकेशन 12th पास कैन अप्लाई. तो आपको ग्रेजुएशन तक वेट करने की जरूरत नहीं है. ऐसा कुछ नहीं है कि जो 12th पास है वो नहीं कर सकते या फिर आपको और वेट करना पड़ेगा. नहीं, इफ यू आर 12th पास, गो अप्लाई, गिव इंटरव्यू, गेट सेलेक्टेड एंड ऑल द बेस्ट. तो क्वालिफिकेशन की बात होगी. नेक्स्ट देखते हैं इज गुड कम्युनिकेशन स्किल. आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना बहुत ज़रूरी है. मैंने पहले भी बोला है, जिससे भी मेरी बात होती है, जो लोग भी मुझसे पूछते हैं, मैं उन्हें सबसे पहली चीज़ यही बोलती हूँ, यू शुड हैव वेरी गुड कम्युनिकेशन स्किल. और उसके लिए आपको उस पर काम करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. कम्युनिकेशन स्किल पे अगर डिस्कस करेंगे तो एयरएशिया जब भी इंटरव्यू क्रिएट करता है, जब भी आप ऑफलाइन जाओगे ऑनलाइन जाओगे, वन क्वेश्चन इज मैंडेट एंड कंपल्सरी जो रहता है उनके फॉर्म पे, इज व्हाट ऑल यू हैव लर्न फ्रॉम द लास्ट 1 year, व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस और व्हाट यू हैव लर्न फ्रॉम वन लास्ट ईयर. तो उसमें आप ये जाके लिख सकते हो दैट आई हैव वर्कड ऑन माई कम्युनिकेशन स्किल, आई हैव वर्कड वट एवर योर एक्सपीरियंसेस. अगर आप उसमें ऐड करेंगे तो आपके लिए बहुत बड़ा एक एडवांटेज हो सकता है. नेक्स्ट है आधार पैन. तो बेसिक जो डॉक्यूमेंटेशन होते हैं आप उसमें आधार अपना डालोगे, पैन कार्ड डालोगे. उसके बाद क्वेश्चन आएगा हाउ डिड यू फाइंड अबाउट दिस जॉब. तो है कि हाउ डिड यू फाइंड अबाउट दिस जॉब. तो आप सबसे पहले वहाँ पे मेरा नाम तो आप ऑब्वियसली डाल नहीं सकते, तो वहाँ पे आप जाना, आप कोई भी करियर साइट डाल सकते हो या फिर इंस्टाग्राम का कोई भी पेज डाल सकते हो और रैंडम यू कैन राइट वॉट एवर यू थिंक इज करेक्ट. सो नेक्स्ट है आपका अप्लाई अपलोड CV. हाँ, तो इसके बाद अभी आपको डायरेक्ट CV पे जाना पड़ेगा. तो CV में कुछ चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूँ. CV शुड बी क्लियर एंड कंसाइज. तो जो HR है उसको जितनी आसानी होगी आपकी CV समझने में उतना अच्छा रहेगा. डोंट मेक इट कॉम्प्लिकेटेड, डोंट राइट सो मेनी थिंग्स. ठीक है, सिर्फ जो काम की चीज़ें सिर्फ वही लिखो. ठीक है, आप उसको झूठ मूठ के भरने की कोशिश मत करना CV को, फिर वो गलत हो जाएगा आपका. फोटो जैसे कि मैंने पहले भी आपको बोला, फोटो बहुत मैंडेट है, फोटो डालना कंपलसरी रहेगा. उससे क्या होता है, क्योंकि आप सामने से जान नहीं रहे, यू डोंट नो हाउ यू लुक, हाउ यू कम्युनिकेट, हाउ योर कम्युनिकेशन स्किल. तो आप फोटो डाल सकते हो, उससे काफ़ी कुछ पता चल जाता है HR को और आपका एक इम्प्रेशन भी बिल्डअप हो जाता है ऑलरेडी. तो फोटो इज़ वेरी कंपलसरी. नेक्स्ट इज राइटिंग. हाँ, राइटिंग पार्ट. जो भी आप CV में राइटिंग लिखते हो, जो भी आपका फॉन्ट है, जो भी आपका कंटेंट है, वो बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट देता है HR पे. और वो आपकी CV ही ऐसी है जो आप फॉरवर्ड जा सकती है या फिर बैकवर्ड आ सकती है. तो मेक श्योर कि आपकी जो CV होगी वो वेल प्रिपेयर्ड, वेल मैनर्ड होगी. अगर आपको नहीं पता कि आपकी CV प्रॉपर कैसे हो सकती है या फिर कैसे है नहीं है, तो आप बहुत सारे यूट्यूब चैनल है जिस पे बताए गए हैं कि हाउ टू क्रिएट अ परफेक्ट CV. तो आप उन सब पे जाके देख सकते हो क्या फॉन्ट होना चाहिए, क्या काफ़ी अच्छे से डिस्क्राइब किए हुए हैं. तो आप उस पर जाके चेकआउट कर सकते हो. थोड़ा सा
आप उसके पीछे आप जाके थोड़ा सा नॉलेज गेन करके फिर अपनी CV बनाओगे तो आई एम श्योर आपकी CV ज़रूर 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 सेलेक्ट होगी लेटर, फिर आपका 1-to-1 कॉन्वर्सेशन और 1-to-1 PI जो भी होगा। तो ये थी वीडियो एयर एशिया इंटरव्यू के बारे में। तो मैंने लिंक जैसा आपको बताया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जाओ, अप्लाई करो, गो फॉर इट, ऑल द बेस्ट, डू ऑल योर प्रिपरेशन। 2021 आई नो ये काफ़ी मुसीबत भरा रहा है हम सब के लिए, बट देयर इज़ फ्यू गुड थिंग्स ऑल्सो इफ़ यू नोटिस, सो ऑल द बेस्ट, गो फॉर इट। इसी के साथ अगर वीडियो अच्छी लगी रहे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही है, अच्छी लग रही है तो प्लीज़ शेयर करना सो दैट ये आगे के लोगों को, दूसरों को भी हेल्प कर सके। इसी के साथ मिलते हैं आपसे अगले चैनल पे। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, स्टे